दोस्तों अभी हाल ही में एक कफ सिरप पीने की वजह से 20 से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई। लेकिन ये कैसे हो सकता है? जान बचाने वाली सिरप इतनी खतरनाक कैसे हो सकती है? दरअसल एक केमिकल जिसे डाई इथाइलिन ग्लाइकोल कहते हैं काफी टॉक्सिक केमिकल होता है और जब इन दवाइयों की टेस्टिंग की गई तो इन सिरप में इसकी मात्रा अनुमत सीमा से 500 गुना ज्यादा थी, जो स्वास्थ्य के लिए बेहद खतरनाक हो सकती है। ऐसे सिरप को पीने से किडनी और लीवर फेलियर जैसी समस्या देखने को मिलती है और ऐसा ज्यादातर 12 साल से कम बच्चों में देखा गया है, क्योंकि इस समय उनका इम्यून सिस्टम कमजोर होता है। फिलहाल सरकार ने इस दवाई पर बैन लगा दिया है। आपको क्या लगता है, ऐसी लापरवाही में किसकी गलती हो सकती है?